from this sound to this sound. Hello friends, welcome to my channel. I am Akash and you are watching Produce with Akash. आज के वीडियो एक स्पेशल वीडियो है। थंबनेल पढ़ के ही आप लोग समझ गए होंगे कि कोई भी सीन को हम लोग और ज़्यादा इम्पैक्टफुल कैसे बना सकते हैं। कोई भी सीन, मान लो कि यहाँ पे मैं एक सीन आप लोगों के सामने लेके आया हूँ जो है कुछ ऐसा कि यहाँ पे हैमर से कोई चीज़ को तोड़ने की कोशिश करता है, कोई भी पत्थर की मूर्ति को तोड़ने की कोशिश कर रहा है कोई आदमी। तो इसी सीन को अगर हम लोगों को फोली ऐड करना है या फिर साउंड डिज़ाइन करना है तो हम लोग क्या करेंगे कि कभी कभी हम लोग इस सीन का बस ही बाहरी परत को देख के हम लोग उसका साउंड डिजाइन या फिर उसको फोली करते हैं, जो कि उतना इम्पैक्टफुल नहीं होता। उसमें इम्पैक्ट डालने के लिए हम लोगों को कुछ और साउंड्स या फिर कुछ और चीजें ऐड भी करना है। तो अगर मैं यहाँ पे इस वीडियो को बस बाहर से जज करके यहाँ पे साउंड पुट करूंगा तो ये कुछ ऐसा साउंड करने वाला है। मैं बस इसका फोली सीन के हिसाब से किया, लाइक दिस, जो कि है बस कॉपीड साउंड है, कॉपीड साउंड की तरह साउंड कर रहा है। तो इसको अगर मैं थोड़ा और इम्पैक्टफुल बना लूँ तो सबसे पहले देख लेता हूँ कि यहाँ पे मैं कौन सा साउंड यूज़ किया हूँ। तो मैं देख लेता हूँ इसके अंदर क्या क्या साउंड है। सबसे पहले पहला लेयर ये गुलाबी रंग का, जिसमें मैं जिसको सारे ट्रैक को मैं यहाँ पे कॉलिशन साउंड करके एक एक ग्रुप ट्रैक में रखा हुआ हूँ। तो देखते हैं इसमें क्या क्या साउंड्स है। एक ही ट्रैक को मैं यहाँ पे स्केल चेंज करके डाला हुआ हूँ। तो एक अगला ट्रैक देख लेते हैं। तो ये कुछ पत्थर में हैमर से मारने का साउंड है। तो ये दोनों को मैच करा के मैं दूसरा और एक साउंड भी दिया हूँ इसमें, और एक हैमर साउंड, ताकि ये थोड़ा और लाइवली लगे। तो सेकंड जो हिट है, सेकंड हिट को मैं और ज़्यादा इम्पैक्टफुल बनाने के लिए इसमें और एक हैमर साउंड डाला हूँ। तो ये सारे एक साथ कैसा साउंड कर रहे हैं। तो ये गया फर्स्ट पार्ट। सेकंड पार्ट क्या है कि हम लोग इसमें और कुछ लेयर्स ऐड करके इसको और ज़्यादा इम्पैक्टफुल बनाने वाले हैं। लाइक तो यहाँ पे मैं एक हिट का साउंड दिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं। तो इसमें थोड़ा सा इम्पैक्ट बढ़ा है, इसका वॉल्यूम भी थोड़ा डाउन कर देते हैं तो ताकि ये सीन स्लो मोशन है। मैं अगर इस ऑडियो को स्लोमो कर दूंगा तो ऑडियो बहुत ही अननेचुरल और बहुत ही खराब साउंड करेगा, जो कि मैं नहीं चाहता। मैं साउंड के जरिए इसका जो स्लो मोशन नेस है उसको मैं और ज्यादा साउंड के जरिए एनहेंस कर सकता हूँ। तो ऐसे साउंड्स हम लोग स्लो मोशन नेस बढ़ाने के लिए यूज कर सकते हैं, लाइक। तो ये गया। उसके बाद एक हैमर का साउंड आता है जो हैमर हिट का साउंड है, जो इस यहाँ पे मैं पुट किया हूँ। तो ये दोनों साउंड एक साथ ऐसे लगेंगे। और एक साउंड है हैमर आर्टिफिशियल करके, ये आर्टिफिशियल हैमर का साउंड है। मैं सारे साउंड ऑफ करके आपको दिखाता हूँ। हाँ, तो आधे से ज्यादा इम्पैक्ट तो यही डाल दे रहा है कि आप लोग देख सकते हैं। यहाँ से अगर मैं प्ले करूंगा तो ये गया एक बात। दूसरा, स्लो मोशननेस बढ़ाने के लिए मैं इसमें ये ऐड किया हूँ। तो ये गया। इसके बाद मैं यहाँ पे हैमर का हिट का साउंड यूज किया हूँ। तो ये अगर मैं इस इम्पैक्ट के साथ मैं एक कॉलिशन साउंड भी ऐड किया तो ये कुछ ऐसा लगेगा। इसका इम्पैक्ट थोड़ा बढ़ गया। और यहाँ पे मैं जिस चीज को इस्तेमाल किया हूँ वो है ट्रांजिशंस। तो ये दोनों ट्रांजिशन ट्रैक्स हैं। तो ये है कि हैमर को घुमाने के लिए, अगर आप लोग देख सकते हैं कि हैमर यहाँ से घूम रहा है तो घूमने का थोड़ा सा साउंड होना चाहिए, इसीलिए मैं यहाँ पे पुट किया हूँ। कोई भी ना भी पुट कर सकते हैं, मैं यहाँ पे पुट किया हूँ। मैं यहाँ पे दिया हूँ अपने हिसाब से। तो अगर मैं इन सारी चीज़ों को एक साथ सुना लूँ
आप लोगों को, तो ये कुछ ऐसा सुनने में लगेगा। तो इसमें इस साउंड को मैं थोड़ा सा और सस्पेंस वाला बनाने के लिए यहाँ पे एक हेलियन 6 का एक पैच लिया हूँ, एफएक्स कंस्ट्रक्शन करके, आप लोग देख सकते हैं, जिसका साउंड है कुछ ऐसा। तो ये साउंड अगर मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, ऐड कर दिया, तो इस ये साउंड थोड़ा इस वीडियो को अलग मात्रा में लेके चला जाता है, लाइक दिस। तो देख सकते हैं अगर मैं यहाँ पे सारे साउंड्स को एक साथ प्ले करूंगा तो आप लोग इसका इम्पैक्ट और अच्छी तरह से समझ पाओगे, लाइक दिस। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा, आप लोग कमेंट बॉक्स पे जरूर बताइएगा, और आगे भी आप लोग किस चीज के बारे में या फिर किस टॉपिक पे, वो भी आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स पे जरूर बताइएगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए।